नमस्ते बंधुओं। आज हम कफज कास, ब्रोंकियल अस्थमा और कफ विकारों के लिए चर्चा करेंगे। देखिए, सर्वप्रथम हमें कफ बढ़ाने वाले पदार्थों का निषेध करना चाहिए। ठंडी, खट्टी और चिकने पदार्थ बिल्कुल भी ना लें। फ्रिज की कोई वस्तु का प्रयोग ना करें। केला आदि फ्रूट जो ठंडी तासीर के होते हैं उनका प्रयोग आप न करें। कभी भी कोई शीत प्रकृति वाली वस्तुओं का प्रयोग न करते हुए हमेशा गुनगुने जल का सेवन करें। उष्ण भोजन खाइए आप, और भूख से थोड़ा कम खाएं। पेट को साफ रखें। इसी प्रकार से पेट साफ न होता हो तो आप त्रिफला का सेवन इसमें कर सकते हैं। इसके अलावा यौगिक उपचार की यदि हम बात करें तो आप इसमें भस्त्रिका प्राणायाम बहुत लाभदायक होता है। लंबा सांस भरना, छोड़ देना। देखिए, इस प्रकार से आप करें। जिनका बहुत ज़्यादा दुर्बलता आ रही हो, बहुत ज़्यादा कमजोरी हो, तो धीरे धीरे भी आप इसको और धीरे भी कर सकते हैं। इस प्रकार से आप प्राणायाम को करिए। इसके अलावा कपालभाति, जो ललाट को चमक देने वाला, आभा देने वाला, ओज देने वाला, इसको भी आप कर सकते हैं। इस प्रकार से बार बार कफ निकलेगा इसके करने से, भस्त्रिका के करने से, कपालभाति के करने से, और साथ साथ अनुलोम विलोम। ये तीन मुख्य प्राणायाम इसमें काम करते हैं अस्थमा में, ब्रोंकियल अस्थमा में। इनका आप अभ्यास भस्त्रिका कम से कम 10 मिनट करें, कपालभाति आधा पौना घंटा करें, और उसी प्रकार अनुलोम विलोम भी आधा पौना घंटा आप करते हैं तो बहुत अच्छा लाभ होने वाला आपको। इसके अलावा घरेलू प्रयोग की यदि हम बात करते हैं कफज में, 100 ग्राम बादाम की गिरी, 20 ग्राम काली मिर्च और 50 ग्राम खांड। जिन्हें डायबिटीज हो वे खांड को छोड़ सकते हैं, उनको पीस करके रख लें। खांड मिला रखिए तो 1 चम्मच, खांड नहीं है तो आधा चम्मच। रात्रि को भोजनोपरांत सोते समय 1 गिलास गर्म दूध अथवा पानी से आप ले सकते हैं। इससे पेट भी आपका खुलकर साफ होगा और कफ पक करके स्वाभाविक रूप से बाहर आ जाता है। सामान्य खांसी जुकाम में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। उसके अलावा दूध में आप हल्दी उबाल करके ले सकते हैं। हल्के निवाए दूध में, ज़्यादा गर्म दूध में कभी भी आप शहद का प्रयोग न करें। हल्का गुनगुना दूध जिसमें आप शहद मिला करके ले सकते हैं तो वो भी कफनाश के लिए अच्छा होता है। जिन्हें बहुत ज़्यादा दिक्कत हो तो दूध का और दूध से बने हुए पदार्थों का बिल्कुल प्रयोग न करें। अब हम औषधोपचार की बात करते हैं। देखिए, हमारे पास है स्वासारिक वात। आप 200 ग्राम स्वासारिक वात ले लें, 100 ग्राम मुलेठिक वात ले लें। इनका मिश्रण करके और 2 चम्मच, लगभग 2 चम्मच क्वाथ को आप 400 से 500 ग्राम पानी में पकाएं। 100 ग्राम बचने पर छान करके सवेरे शाम खाली पेट प्रयोग करिए आप। इसके अतिरिक्त स्वासारी गोल्ड कैप्सूल आप अपने बल अबल को विचार करके 1 से 2 कैप्सूल सुबह शाम हल्के निवाए गुनगुने पानी से भी ले सकते हैं, अथवा कैप्सूल के खोल को निकाल करके शहद मिला करके भी आप चाट सकते हैं। इसके अतिरिक्त जिनका रोग हल्का ही है, ज़्यादा समस्या नहीं है, तो आप स्वासारी वटी से भी काम चला सकते हैं। स्वासारी गोल्ड की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी आपको। इसके बाद भोजन करने के बाद करक्यूमिन गोल्ड, संजीवनी वटी और लक्ष्मी विलास रस, इन तीनों में से एक आप 2 से 3 बार दिन में प्रयोग करते हैं तो मैं समझता हूँ आपकी समस्या का निराकरण हो जाएगा। इसके अलावा ये नवीन औषधियाँ किसी के पास नहीं है, अथवा कोई छूट रही हैं, पर्याप्त नहीं मिल पा रही आपको, तो आप ये पुराना नुस्खा जो स्वामी जी पहले से बताते, आचार्य बालकृष्ण जी बताते आए हैं, सीतोपलादी 25 ग्राम, स्वासारी रस 20 ग्राम, प्रवाल पिष्टी 10 ग्राम, त्रिकटु चूर्ण 10 ग्राम। जिन्हें पित्त प्रकृति हो वो कृपया त्रिकटु चूर्ण को छोड़ दें, उसके स्थान पर 10 ग्राम गोदंती डाल सकते हैं, और 5 ग्राम अभ्रक भस्म। जिन्हें बहुत ज़्यादा एसिडिक हो वो अभ्रक और इसको दोनों को ही छोड़ दें। इसके स्थान पर आप मुक्ता पिष्टी डाल सकते हैं 3 ग्राम। और जिन्हें रोग की बहुत ज़्यादा विकट स्थिति हो, पुराना अस्थमा हो गया है, ब्रोंकियल अस्थमा हो गया है, पुराने कफ की समस्या है, तो इसमें 2 से 3 ग्राम
स्वर्ण बसंत मालती आप 1 महीने के नुस्खे में आप मिला सकते हैं। इन सबको मिला करके इसकी 60 पुड़िया बनाते हैं। 1 पुड़िया सवेरे, 1 पुड़िया शाम को शहद से हम प्रयोग इसकी कर सकते हैं। जबरदस्त प्रयोग है। और क्वाथ मैंने बताया लेना ही लेना है। क्वाथ उसी प्रकार से 200 ग्राम स्वासारी क्वाथ और 100 ग्राम मुलेठी, इसका भी आप सवेरे शाम प्रयोग करते रहें। इसके साथ साथ वही लक्ष्मी विलास और संजीवनी 2-2 टेबलेट आप प्रयोग कर सकते हैं। और जिन्हें दुर्बलता है, कमजोरी है, तो आप शिलाजीत रसायनवटी, जिनकी उष्ण प्रकृति है, वो शिलाजीत रसायनवटी 1-1 से 2-2 गोलियां ले सकते हैं। जिन्हें शीत प्रकृति है वो स्वर्ण शिलाजीत का प्रयोग भी कर सकते हैं। बहुत बल बढ़ाने वाली औषधि है, कफ का नाश करने वाली औषधि है। इसके अतिरिक्त जिन्हें गले में खराश होती है, चाहे वो कफ रोगों की वजह से, था वैसे भी कई बार गले में खराश हो जाती है, तो हमारी कंठामृत वटी है, 1-1 गोली करके दिन में 4-6 गोलियां तक आप चूस सकते हैं। इसके अलावा लवंग आदि वटी भी चूसी जा सकती है। फिर नश्य के लिए आप यदि बर्दाश्त कर सकते हैं, थोड़ा तीक्ष्ण होता है, षडबिंदु तेल 2-2, 3-3 ड्रॉप आप नाक में डालें तो बहुत अच्छा रहेगा। जिन्हें ये बर्दाश्त ना हो तीक्ष्ण होने के कारण से, तो आप अणु तेल अथवा बादाम रोगन भी नाक में डाल सकते हैं। जिन्हें छाती रुकती है, बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, तो आप बाम लगा सकते हैं, नासिका पर, कंठ पे बाम लगा सकते हैं, अथवा दिव्य धारा का प्रयोग भी आप कर सकते हैं। और जिन्हें और ज़्यादा लाभ लेना है तो ये सैंधवादी तेल आता है, इसको हल्का निवाया करके, गुनगुना करके, गर्म करके आप छाती पर इसकी मालिश कराइए इस प्रकार से, और गले पर भी, तो आपकी चेस्ट का इन्फेक्शन इससे काफ़ी हद तक अच्छा हो जाता है। जिन्हें विटामिन की कमी होती है, शरीर में दुर्बलता होती है, तो डेली एक्टिव कैप्सूल आप 1-1 से 2-2 कैप्सूल दोनों समय आप प्रयोग कर सकते हैं। आप दिन में पानी पीते हैं, दूध पीते हैं, तो उसमें शिलाजीत और तुलसी का ये ड्रॉप है, शिला तुलसी ड्रॉप, 2-2, 3-3 ड्रॉप आप डाल करके पानी को पीजिए। आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है, कफ रोगों से बचाने का काम करता है। इसके अतिरिक्त आपको मैं 2 चीज़ें और बताता हूँ। देखिए, ये होता है हमारा सूत्र नेति। ये लगभग 1.25 फुट का है हमारा सूत्र नेति। ऊपर ये बटा हुआ भाग है, सूत की बनी हुई है, मोम लगाया हुआ इसमें, और नीचे बिल्कुल धागे हैं। आप इसको गर्म पानी में साफ करके और बादाम रोगन अथवा गाय का घी चुपड़ करके नासिका में डालते हैं। बीच की हमारी परत है नाक की, इसके साथ साथ नीचे को इसको सिरा करके आप डालेंगे तो ये गले में उतर जाती है। बीच की इस प्रकार अंगुली से पकड़ करके इसको बाहर निकाल देते हैं, और ये घर्षण करते हुए सहज सहज इसको निकाल देते हैं, तो अंदर जमा हुआ श्लेष्मा, कफ और अंदर सूजन सारी इससे मिटती है। दोनों नासिकाओं में इसी प्रकार से आप इसको करेंगे तो बहुत जबरदस्त लाभ देने वाली क्रिया है ये। जिन्हें ये न कर पाए तो आप ये हमारा जल नेति का ये नई पोट आई है, नई बोतल आई है, सब कर सकते हैं। बड़ा आसान है। पहले तो लोटा आता था, सब कर नहीं पाते थे। एक नाक में डालते, नाक में थोड़ा अवरुद्ध है, नाक रुका हुआ है, मांस फूला हुआ है, तो हो नहीं पाता था। इसमें क्या लाभ है, देखिए बिल्कुल चुभने वाला नहीं है, बिल्कुल गोलाकार, बहुत प्लेन सॉफ्ट है ये, और इसको हम दबा सकते हैं। इसको हल्का गुनगुना पानी, थोड़ा सेंधा नमक इसमें डाल लेते हैं, नासिका में लगाते हैं, थोड़ा यो गर्दन झुका करके धीरे धीरे दबा देते हैं, मुंह से श्वास चलता रहेगा, तो एक नाक में डालेंगे, दूसरे नासिका से पानी आना शुरू हो जाता है। एक बोतल एक नाक से निकाल ले, दूसरी बोतल भर के दूसरे नाक से निकाल देते हैं, तो अंदर की सारी सफाई हो जाती है और सेंसिटिविटी दूर हो जाती है। तो बहुत सारे प्रयोग मैंने आपको बताए। आप विचलित न हो, आप हमारे आसपास हैं तो हमसे आकर के संपर्क कर सकते हैं, हमारे डॉक्टर साहब से आप आकर के संपर्क कर सकते हैं। हम आपको उचित मार्गदर्शन देंगे। आपके लिए आपकी तासीर के हिसाब से, आपकी अवस्था के हिसाब से, आपके रोग के स्तर के हिसाब से आपको क्या लेना उचित है, क्या नहीं लेना उचित है, क्या खाना उचित है, क्या न खाना उचित है। और यदि आप हमारे से बहुत दूर हैं तो आप हमारी वीडियो से लाभ लीजिए, अथवा किसी पतंजलि स्टोर पे आप जाकर के परामर्श कर सकते हैं। योग्य वैद्य वहाँ बैठे हुए, तो आपको उचित मार्गदर्शन मिलेगा। तो फिर भी आपको कोई प्रश्न पूछना है तो आप नीचे कमेंट में डाल सकते हैं, अथवा हमारा फ़ोन नंबर भी रहेगा इस वीडियो के साथ, उस पर भी आप आकर के कोई बात कर सकते हैं। हमारा पता एक बार नोट कर लीजिए आप। मेरा नाम रणधीर योगार्थी, पतंजलि मेगा स्टोर, चरखी गेट नज़दीक हीरा चौक, चरखी दादरी, हरियाणा। फ़ोन नंबर एक बार फिर से सुन लें, 8950096227। फिर से ध्यान दें, हमारा पता चरखी गेट, चरखी दादरी, हरियाणा। आप कभी भी संपर्क कर सकते हैं, किसी भी रोग के लिए आप परामर्श कर सकते हैं।
आप रोगों से ना घबराएं, अपनी आदत सुधारें, भोजन सुधारें, दिनचर्या में योग व प्राणायाम को आप जोड़ लें, तो मैं समझता हूँ आप किसी भी बीमारी से त्रस्त नहीं रह सकते। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।